बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम इन अ क्लास। स्टूडेंट्स, टुडे वी विल स्टार्ट यूनिट नंबर 5, दैट इज़ फिजिकल स्टेट्स ऑफ मैटर। बिफोर गोइंग टू टुडेज टॉपिक, वी विल डिस्कस सम पॉइंट्स रिलेटेड टू टुडेज टॉपिक। स्टूडेंट्स, डू यू नो व्हाट इज मैटर? हाउ वी कैन डिफाइन मैटर? वी कैन डिफाइन मैटर एज एनीथिंग दैट हैज मास एंड ऑक्यूपाइज स्पेस। Students, anything in the universe, we can see that almost everything in the universe is made up of matter, because everything having some mass and they occupy space. So we can define matter as anything that has mass and occupies space is called matter. We can say everything in the universe is made up of matter. Why is it? Because they have masses and occupy some volume, they occupy some spaces. So that's why we can say everything in the universe is made up of matter. For example, the food we eat is a matter, the water we drink is a matter, and also the air we breathe is a matter. Actually, we can say the man himself is a matter. Why? Because they have some masses and occupy some space. So we can say everything in the universe is made up of matter. Now we will discuss the states of matter. Matter can exist more than one state, or matter can exist in different states. The major three states of matter are solid, liquid and gases. Matter majorly exists in three states, that is solid, liquid and gases. Students, do you know all three states of matter are interconvertible, means they can convert into each other. For example, when the temperature of the solid is increased, it converts into liquid. And when the temperature of liquid is increased, it is converted into gases. Solid, when we give temperature to solid, it will convert into liquid. For example, ice melt into water. And when we will give more temperature to liquid, then liquid will convert it into gaseous state. So we can say all the three states of matter are interconvertible. They can convert in each other. Students, on the basis of this all information, today we will discuss physical states of matter. In this lecture, we will discuss about these different states of matter and their properties. Students, as we are discussing physical state of matter, students, matter is anything which occupy space and have some mass. Students, matter universe में वो सब object है या वो चीज़ है जो कुछ जगह भी रखे और उसका कुछ volume भी हो, mass भी हो, तो ऐसे objects को हम क्या कहते हैं? Matter. कि आप देख सकते हैं हर वो चीज़ universe में ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो कुछ भी space ना रखे या कुछ उसका मैस ना हो. यूनिवर्स में हर वो चीज़ जो कि स्पेस रखे और मैस हो उसका, उसको हम मैटर कहते हैं. जैसे ये बोर्ड है, ये मार्कर है, या फिर इंसान खुद, या हवा है जो आप सांस लेते हैं, या कुछ भी चीज़ है, वो क्या है? मैटर है. सो हाउ वी विल डिफाइन द मैटर? एनीथिंग दैट हैज़ मैस एंड ऑक्यूपाई स्पेस इज कॉल्ड मैटर. मैटर इज anything. So we can say all the substances around us is made up of matter. As matter can exist in three states, that is solid, liquid and gas. Matter can exist all three states. These three states are interconvertible. Students, ki states aapas mein interconvertible kaise hain ki hum keh sakte hain. For example, aapke paas ice cube hai, theek hai. आइस क्यूब अब आपके पास सॉलिड स्टेट में मौजूद है. जब आप इसको कुछ अमाउंट ऑफ टेम्परेचर प्रोवाइड करेंगे,
तो टेम्परेचर के रिजल्ट में आइस जो है वो मेल्ट होना स्टार्ट करती है, ठीक है। जैसे ही आइस मेल्ट होगी तो ये लिक्विड में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगी, यानी कि आइस से वाटर की फॉर्मेशन होगी। एज अ रिजल्ट जब हम लिक्विड स्टेट को या वाटर को मज़ीद टेम्परेचर देंगे तो ये आपके पास थर्ड स्टेट ऑफ मैटर में कन्वर्ट हो जाएगी, दैट इज़ गैशियस स्टेट। सो वी कैन से ऑल द स्टेट्स ऑफ मैटर आर इंटरकन्वर्टिबल व्हेन द टेम्परेचर ऑफ सॉलिड इज इंक्रीज्ड इट कन्वर्टेड इनटू लिक्विड एंड व्हेन द टेम्परेचर ऑफ लिक्विड इज इंक्रीज्ड देन इट विल कन्वर्ट इनटू गैशियस स्टेट। सो वी कैन से ऑल थ्री स्टेट ऑफ मैटर आर इंटरकन्वर्टिबल। टुडे वी विल डिस्कस फिजिकल स्टेट ऑफ मैटर। सो देयर आर थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। सो वी विल डिस्कस वन बाय वन, दैट इज सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। स्टूडेंट्स, द फर्स्ट वन फिजिकल स्टेट ऑफ मैटर इज गैशियस स्टेट। स्टूडेंट, हम बात करेंगे गैशियस स्टेट की। गैशियस स्टेट पे जाने से पहले हम किसी भी सब्सटेंस की बात करते हैं कि कोई भी आपके पास सब्सटेंस है तो वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है, ठीक है। छोटे छोटे पार्टिकल, कोई भी मटेरियल है वो स्मॉल या टाइनी पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं। अगर जो ये पार्टिकल्स जो हैं ये एक दूसरे से डिस्टेंस पर होंगे तो हम उस स्टेट को कहते हैं कि आइदर दैट स्टेट विल बी लिक्विड या फिर हम उस स्टेट को कहते हैं गैस। लेकिन अगर आपके पास यही पार्टिकल जो है किसी भी मटेरियल के अंदर बिल्कुल यूँ कंजस्टेड होंगे या इनके दरमियान जो है वो डिफरेंस या डिस्टेंस नहीं होगा तो ये स्टेट आपके पास सॉलिड स्टेट आती है, ठीक है। तो हम यहाँ पर गैशियस स्टेट या फिर स्टेट ऑफ मैटर में हम इन पार्टिकल्स की ही बात करेंगे कि किसी भी मटेरियल के अंदर या किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर जो पार्टिकल्स हैं इनके दरमियान डिस्टेंस कितना है। इसी डिस्टेंस की बेस पर हम इनको कैटेगराइज करेंगे कि आइदर आपके पास जो है मॉलिक्यूल्स या फिर आपके पास पार्टिकल्स बिल्कुल एक दूसरे के साथ कंजस्टेड हैं इंटर मॉलिक्यूलर डिस्टेंस या इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस की बेस पर हम इनको सॉलिड, लिक्विड या गैस में कन्वर्ट करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस करेंगे गैशियस स्टेट को। स्टूडेंट्स, गैशियस स्टेट वो स्टेट ऑफ मैटर है जहाँ पर आपने गैसेस का सुना तो होगा कि जहाँ पर पार्टिकल्स जो हैं वो एक दूसरे से बहुत डिस्टेंस पर होते हैं। All the particles are far away from each other. इनके दरमियान distance जो है वो ज़्यादा होता है, ठीक है, more distance होता है। जबकि distance ज़्यादा होगा तो हमने last chapter में पढ़ा था जब distance ज़्यादा होगा कि तो इनके दरमियान intermolecular जो forces हैं वो कम होगी। दोनों molecules के दरमियान interaction जो है वो कम होगा, attraction कम होगी, attractive forces कम होगी। तो ऐसी state of matter को हम क्या कहते हैं, गैशियस स्टेट, जहाँ पर किसी किस्म का कोई स्पेसिफिक वॉल्यूम या स्पेसिफिक शेप नहीं होती। आप गैस को देख सकते हैं, फॉर एग्जांपल आप सिलेंडर में गैस देखते हैं तो वहाँ पर गैस जो है, अगर आप हाफ सिलेंडर रखते हैं तब भी गैस जो है पूरे के पूरे सिलेंडर का वॉल्यूम लेगी, अगर आप उसको फुल करेंगे तब भी, बिकॉज के गैस के जो पार्टिकल्स हैं ये कंटेनर की शेप ले लेते हैं, इनके पास कोई स्पेसिफिक शेप नहीं होती, ठीक है। सो इस टाइप ऑफ स्टेट को हम क्या कहेंगे, गैशियस स्टेट। सो स्टूडेंट्स, हाउ वी कैन डिफाइन गैशियस स्टेट। स्टूडेंट्स, वी कैन डिफाइन गैशियस स्टेट एज द स्टेट ऑफ मैटर दैट हैज नो स्पेसिफिक शेप एंड वॉल्यूम इज नोन एज गैशियस स्टेट। वी आर टॉकिंग अबाउट द पार्टिकल्स इन अ मैटर। So the state of matter that has no specific shape of particles and no specific volume is known as gaseous state. Students, gaseous state is the state of matter in which molecules are far away from each other. Molecules, students, gaseous state में molecule एक दूसरे से distance पर होते हैं और यहाँ पर intermolecular distance जो है वो ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से इन मॉलिक्यूल्स के दरमियान जितनी ज़्यादा स्पेस होगी, जितना डिस्टेंस ज़्यादा होगा उतनी ही इनकी फोर्स जो है वो कम होगी। सो हम कह सकते हैं कि गैशियस स्टेट वो स्टेट है जहाँ पर इंटर मॉलिक्यूलर डिस्टेंस ज़्यादा होगा और इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस कम होंगी। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से हम
डेफिनेशन को थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं कि द स्टेट ऑफ मैटर दैट हैज़ लार्जर इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस एंड लोएस्ट इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस आर नोन एज गैसियस स्टेट. सो स्टूडेंट्स, वी कैन से देयर इज वेरी वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस बिटवीन दीज मॉलिक्यूल्स. द पार्टिकल आर फ्री टू मूव इन ऑल डायरेक्शन विद अ गुड स्पीड. Gases are restricted only by the wall of the container. They will occupy all the space of a container. So we can say gases have no definite shape and no definite volume. Now students, with the concept of intermolecular distance and intermolecular forces, how we can define gaseous state? The state of matter in which the molecule are far away from each other and there is weak intermolecular forces between them, and this state of matter is known as gaseous state. Now students, we will discuss some properties of gases. So let's start. Students, the first one property is volume of a gas. Students, gases have no specific volume. गैस का कोई स्पेसिफिक वॉल्यूम नहीं होता, बल्कि ये कंटेनर की शेप ले लेती है. फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास यहाँ कंसिडर करें कि ये एक रूम है, ठीक है, आप रूम के एक कॉर्नर में स्प्रे परफ्यूम स्प्रे करते हैं, ठीक है, तो आप कुछ देर बाद देखेंगे कि आपको पूरे के पूरे रूम से परफ्यूम की खुशबू आना शुरू होगी. क्यों? बिकॉज के गैस के मालिक्यूल जो है वो एयर के मालिक्यूल के साथ इंट्रैक्शन करके ये पूरे के पूरे रूम में जो है वो फैल रहे हैं. हम ये नहीं कह सकते कि इसका कोई स्पेसिफिक वॉल्यूम है और ये एक ही जगह पर एग्जिस्ट करेगा, बल्कि गैसेस का कोई स्पेसिफिक वॉल्यूम नहीं होता. ये पूरे के पूरे कंटेनर का वॉल्यूम ले लेती है. जहाँ पर गैसेस हो वहाँ पर ये पूरे के पूरे वॉल्यूम को ऑक्यूपाई कर सकती है. सो वी कैन से स्टूडेंट्स, व्हाट यू कैन से अबाउट द वॉल्यूम ऑफ गैसेस. गैस हैव नो स्पेसिफिक वॉल्यूम एंड ऑक्यूपाई ऑल द अवेलेबल स्पेस. The next one property is shape of the gases. Students, gases have no specific shape. Gases having no specific shape, they will take the shape of the कंटेनर. अगर आप जो है किसी भी गैस को बैलून में फिल करते हैं तो ये बैलून की शेप लेगी. किसी सिलेंडर में इसको फिल करते हैं तो ये सिलेंडर की शेप लेगी. या किसी और कंटेनर में रखते हैं तो ये कंटेनर की शेप लेगी, क्योंकि गैसेस का कोई भी स्पेसिफिक शेप नहीं होती. सो वी कैन से गैसेस हैव नो स्पेसिफिक शेप, दे विल टेक द शेप ऑफ द कंटेनर. स्टूडेंट्स, द नेक्स्ट वन प्रॉपर्टी इज कंप्रेसिबिलिटी. कंप्रेसिबिलिटी क्या है? किसी भी चीज़ को कंप्रेस करना है, प्रेशर एग्जर्ट करना या दबाना, ठीक है. अब फॉर एग्जांपल गैसेस की हम बात करते हैं तो गैसेस जो है वो गैसेस के मॉलिक्यूल एक दूसरे से डिस्टेंस पर होते हैं, बहुत ज़्यादा इनके दरमियान इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस होता है. जैसे ही किसी भी एक्सटर्नल फोर्स से हम यहाँ पर प्रेशर एग्जर्ट करते हैं तो एज अ रिजल्ट ये गैसेस के दरमियान जब इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस ज़्यादा होता है तो ये कंप्रेस हो जाती है, ठीक है. यहाँ देखिए आपके पास गैसेस का वॉल्यूम इतना है तो यहाँ देखिए गैसेस का वॉल्यूम जो है वो कम हो जाता है. किस लिए? कि गैसेस को जब हम प्रेशर एग्जर्ट करते हैं, कंप्रेस करते हैं, तो गैसेस हाईली कंप्रेसिबल होती हैं. ये बहुत ज़्यादा कंप्रेस होती हैं, दबाए जा सकते हैं, ठीक है. सो स्टूडेंट्स, हाउ वी कैन से कंप्रेसिबिलिटी ऑफ द गैसेस. Gases are highly compressible. This is because gas molecule have the large empty spaces, and when the pressure is applied on the gases, the distance between the empty molecule decreases. The distance will be decreases. Its volume will be decreased. Like we can say this volume is V1, then volume move V1 to V2. As the volume in V1, in case of V1 is larger as compared to the V2. That's why we can say the gases are highly compressible. Students, the next one property is mobility. Students, mobility जो है हम कहते हैं मूवेबल थिंग को, ठीक है, ऐसी चीज़ें जो कि मूवेबल होंगी. अब गैसेस जो है हाईली मूवेबल होती हैं, ठीक है. अब गैसेस किस लिए मूवेबल होती हैं? क्योंकि गैसेस के मॉलिक्यूल्स के दरमियान इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस जो है वो बहुत ज़्यादा इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस होता है, और इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जो है
वो वीकर होती हैं या फिर ना होने के बराबर होती हैं। इसलिए जो है यहाँ पर वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होने की वजह से गैस के मॉलिक्यूल हर वक्त जो है वो कॉन्टीन्यूस जो है मोशन के अंदर होते हैं। ठीक है, गैसेस के मॉलिक्यूल कॉन्टीन्यूस मोशन शो करते हैं, हर टाइम जो है ये एक दूसरे के साथ कोलाइड कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि गैसेस जो है वो हाईली मूवेबल होती हैं। और इसी वजह से गैसेस को ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस पे हम पाइप के ज़रिए जो है एक गैस के मॉलिक्यूल को दूसरी जगह, एक जगह से दूसरी जगह हम इनको मूव करा सकते हैं या फॉरवर्ड करा सकते हैं इनको। स्टूडेंट्स, हाउ वी विल डिफाइन द मोबिलिटी ऑफ अ गैसेस? द मॉलिक्यूल ऑफ गैस आर इन स्टेट ऑफ मोशन, दे शो कॉन्टीन्यूस मोशन बिकॉज ऑफ द वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज प्रेजेंट बिटवीन दैम एंड द इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस बिटवीन दैम इज वेरी मच। दे मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर बिकॉज दे हैव इन वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज एंड दे हैव मच मोर एंटी स्पेसेस। सो दैट्स वाई गैस फ्लोज एंड कैन बी ट्रांसपोर्टेड थ्रू पाइप्स ओवर लॉन्ग डिस्टेंस। सो वी कैन से गैसेज आर हाईली मूवेबल। स्टूडेंट्स, वाई गैसेज आर हाईली मूवेबल? बिकॉज गैसेज हैव वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज एंड लार्जर इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस। बिकॉज ऑफ स्मॉल इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस एंड लार्ज इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस एंड स्मॉल इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज gases molecule show continuous motion, that's why we can say gas molecule are highly movable. Students, the next one property is density. Students, what is density? How we can define density? Students, we can define density as mass per unit volume is known as density. Density is equal to mass per unit volume. Students, as density is directly proportional to the mass and inversely proportional to the volume. As the mass is larger, then the density will be higher. As the volume is smaller or larger, then the density will be inverse. Students, density जो है वो mass per unit volume की equal है। अगर किसी भी object का या किसी भी जो है molecule की मैस ज़्यादा होगा तो उसकी डेंसिटी हाई होगी, लेकिन अगर किसी मॉलिक्यूल की मैस कम और वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो डेंसिटी जो है वो कम होगी। ठीक है, आप समझ रहे होंगे, क्योंकि अब जब हम गैसेस की बात कर रहे हैं तो गैसेस में इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस जो है वो मॉलिक्यूल्स के दरमियान ज़्यादा होता है। इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से ये ज़्यादा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करते हैं। ठीक है, अब जब गैस के मॉलिक्यूल ज़्यादा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेंगे तो इनका जो मास है वो कम है एज़ कम्पेयर टू द लिक्विड एंड सॉलिड। जो है गैस मॉलिक्यूल्स का मास कम और वॉल्यूम ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि गैसेस की डेंसिटी जो है वो लो होती है। ठीक है, गैस हैव लो डेंसिटी एज़ कम्पेयर टू द लिक्विड एंड एज़ कम्पेयर टू द सॉलिड। स्टूडेंट्स, गैस की डेंसिटी जो है वो लो होती है एज़ कम्पेयर टू द लिक्विड एंड सॉलिड। स्टूडेंट्स, वाई द डेंसिटी ऑफ लिक्विड एंड सॉलिड इज मच मोर देन द डेंसिटी ऑफ द गैसेज? इट इज़ क्लियर दैट फ्रॉम दिस फार्मूला इट इज़ क्लियर दैट द डेंसिटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द वॉल्यूम एंड डेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द मास। The gas occupy all the space available. Gas occupy all the space available to it because there are weak intermolecular forces and empty spaces between the molecules of the gases, which increase the volume of a gas, and so the density of gas will vary low as compared to the same amount of liquid or solid. So we can say the density of gas is much lower than the density of the liquid and solid because density is inversely proportional to the volume. Students, as the density of the gases is much more lower than the density of liquid and solid, for example the density of oxygen, we will talk about the density of oxygen in case of solid oxygen. Students, at standard temperature pressure, solid oxygen having 1.42 gram per centimeter cube density.
In case of liquid oxygen, the density will be 1.14 gram per centimeter cube. But in when we talk about the gaseous oxygen, the gas oxygen having 0.0014 gram per centimeter cube. So from these value, you can say the density of solid is much more higher than the density of liquid, and the density of liquid is higher than the density of gases. So gas have low density because of the higher volume. Now students, we will move towards the summing up. Students, how we can define matter? Matter can define as anything that has mass and occupies space is known as matter. Now students, how many states of matter are there? There are three states of matter, that is solid, liquid and gas. Matter can exist in all three states, that is solid, liquid and gas. All three states are interconvertible, means solid can convert into liquid and liquid can convert into gaseous state. Students, the first one state we have discussed is gaseous state. How we can define gaseous state? Students, we can define gaseous state as the state of matter that has no specific shape and no specific volume is known as gaseous state. Students, as we have discussed some properties of gases, the first one property were volume of a gas. Students, gas have no specific volume, otherwise they will occupy all the available space. They have no specific volume. Now we will talk about the shape of gases. Gas have no specific shape. They can take the shape of the container. The next one property were pressure. We can define pressure as force per unit area. Pressure is a force per unit area, the force exerted by gas molecule on per unit area. As pressure is force per unit area, the force exerted by gas molecule on unit area. Gas molecules are in continuous state of motion and they will collide with each other, and also they will collide with the wall of the container and apply pressure on the wall of the container. So the gas molecule will apply pressure on the wall of the container, and the unit of pressure is kilopascal, or we can say the unit of gas is pascal, or we can say newton meter square. The next one property is compressibility of the gases. Gases are highly compressible because there are large intermolecular distance between the gas molecules, and the minimum amount of intermolecular forces between the gas molecules. So we can say gases are highly compressible. As we exert the pressure on the gas, gas will compress and decrease its volume. The next one property is density of a gas. Students, gas have low density as compared to the solid and liquid. Why is it? Because the intermolecular distance between gas molecule is too much. So as density is mass per unit volume, and density is density having inverse relation with volume. As the volume of a gas is larger, so density will be lesser. So as compared to the solid and liquid, gas having low density. Students, now move towards the home assignment. Students, आपको ये copy दी गई है कॉलेज से, तो आपने इस copy भी देखना है, ठीक है? Homework जो chemistry का आपको monthly मिला हुआ है, इसमें page number 123 first chapter start हो रहा है, physical states of matter. आज हमने पढ़ा मैटर से लेकर उसकी कुछ प्रॉपर्टीज, साथ में हमने गैस की प्रॉपर्टीज़ को स्टार्ट किया था, तो आपने यहाँ से लेकर ये गैस की प्रॉपर्टीज़, उसके बाद ये नेक्स्ट पेज पे प्रेशर, कंप्रेसिबिलिटी एंड मोबिलिटी, यहाँ तक आपने पेज नंबर 124 तक आपने इन प्रॉपर्टीज़ को अपनी नीट नोटबुक पे लिखना स्टार्ट कर देना है, ठीक है? अब आप लिखेंगे किस तरह के कंप्लीट पेपर प्रेजेंटेशन के साथ आपने लिखना है. अब ये कॉपी आप देख सकते हैं, तो इस तरह से आपने कंप्लीट हर पेज को नीट क्लीन विद मार्जिन लाइंस आपने होमवर्क असाइनमेंट जो है नीट रजिस्टर बनाना स्टार्ट कर देना है, ठीक है? इज़ इट क्लियर?